तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं आज आप सभी को बताना चाहता हूँ कि हम कोई भी कॉमेडी बनाते हैं उसके अंदर लाफिंग इंप्रेशन होते हैं, जो साउंड होती है इफेक्टिंग, वो कैसे साउंड होती है और कैसे डाउनलोड की जाती है वो आप सभी को बताने चाहता हूँ। तो देखिए, आप हमें सबसे पहले प्ले स्टोर पर नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट सर्च मारना होगा। सबसे पहले ऊपर आपको दिख जाएगा एक इमोजी बनी हुई है, नाइजीरिया कॉमेडी साउंड लिखा हुआ है, उसको हमें क्लिक करना है। और ये मैंने पहले से डाउनलोड है, तो हम पहले इसको ओपन कर लेते हैं। तो गाइज, ये हो चुका है ओपन। अभी मैं आपको इसकी साउंड बताता हूँ। ये देखिए, ये है नॉलीवुड लाफ। और ये ब्रोडा शागी। ये आई नो डी हेरवर्ड। और इन्वेस्टिगेशन। और यू आर मोमेंट। You be mumu. You think say you dey wise? Why are you running? Why are you running? There is a God. Oh. There is God. Oh. Rewind. You are a failure. You are a failure. You are a failure. You can never Sudden make it. sensation. तो गाइस, सबसे बढ़िया मेरे को ये साउंड लगा। आप भी इसको ट्राई कीजिए। ये चांटे का साउंड, स्लैप। तो गाइस, आपको कैसा लगा ये ऐप? तो आप इस ऐप को जाइए, प्ले स्टोर पर डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड कीजिए सारी साउंड इफेक्ट। तो हम इस वीडियो को एंड करते हैं। तो बाय गाइस।